तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप इन्फिनिक्स 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों यदि आप इन्फिनिक्स 5G का फ़ोन यूज करते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं मैं इन्फिनिक्स 5G का फ़ोन यूज कर रहा हूँ। तो यदि आप भी यूज करते हैं तो मैं आपको इस वीडियो में 2 ऐसे सेटिंग बताऊँगा जिसको करने के बाद आपका इन्फिनिक्स 5G फ़ोन 10 गुना फास्ट चार्ज होगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ वो सेटिंग आपको कहाँ मिलेगा और उस सेटिंग को आपको कैसे करना है। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद अब आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद आपको सबसे पहले आपको क्या करना आना साउंड एंड वाइब्रेशन में। देन आपको मीडिया को आपको फुल कर देना, इससे भी आवाज़ स्लो हो जाता है। देन आपको बैक आना है और अब आपको आना है यहाँ पर सर्च करना है मोनो ऑडियो। तो मोनो ऑडियो लिखने के बाद मोनो ऑडियो आपके फ़ोन में बंद होता है, इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करने से आपका आवाज़ इन्फिनिक्स 5G फ़ोन का 10 गुना बढ़ जाएगा। तो यह सेटिंग आपको कंप्लीट कर देना। अब आपको बैक आना है यहाँ पर माई फ़ोन में। देन फ़ोन भी देख सकते हैं। अब आपको वर्जन पर क्लिक करना है। देन बिल नंबर पर आप 7 बार क्लिक करेंगे तो आपके इन्फिनिक्स 5G फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन आएगा। अब सिस्टम में आना है नीचे। देन नीचे आपको डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना। अब आपको नीचे स्लाइड करके आना है। नीचे आने के बाद आपको यह सेटिंग दिखाई दे रहा होगा डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके इन्फिनिक्स 5G फ़ोन में बंद होता है, इसको ऑन कर लेना। इसको ऑन करते ही आपका इन्फिनिक्स 5G फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। आपका वॉल्यूम 100% ठीक हो जाएगा। आपका स्पीकर फटा हो चाहे इन्फिनिक्स 5G फ़ोन का आवाज़ बिल्कुल स्लो आ रहा होगा तब भी ठीक हो जाएगा। तो यही आपको 2 से 3 सेटिंग करना है। और दोस्तों यदि आप इन्फिनिक्स 5G फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो मैंने उस टॉपिक पर भी वीडियो बनाया है, आई कार्ड एंड स्क्रीन पर दे दूंगा, जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।